स्वागत है आज के मेरे मिनी ब्लॉग में। तो आज था संडे, तो मैं सुबह उठकर चला गया छत पे टहलने। तो देखा मौसम बहुत ही ब्यूटीफुल थे। तो मैंने बगल के पेड़ पे देखा तो चिड़ियों ने घोंसले बना रखे थे। ये कौवा का तो जवाब ही नहीं था, ये दोनों आपस में लड़ और झगड़ रहे थे। तो उसके बाद मैं चला गया नीचे जाने के बाद सबसे पहले मैंने नहा लिया। नहाने के बाद मैंने खाई ड्राई फ्रूट्स खाने के बाद फिर मैंने पिए प्रोटीन वाले बनाना शेक। तो उसके बाद मैं चला गया शाम को छत पे। तो मौसम देखा बहुत ही ब्यूटीफुल था। वैसे आज मेरा रेस्ट डे था, इसीलिए